हेलो सर, थैंक यू फॉर कॉलिंग बीफस्टर्स। हाउ मे आई हेल्प यू? हेलो हेलो। अरे भैया हेलो, आवाज आ रही है? अरे भैया, हम बटुक महाराज बोल रहे हैं जौनपुर जिले से। कौन? बटुक बटुक, अरे बटुक महाराज, तुम्हारी माँ का बटुक महाराज। जी मिस्टर महाराज, मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूँ? हमरे फोन में आवाज नहीं आ रहा है। सर, हमें तो आपकी पूरी आवाज आ रही है। अरे हम जहाँ बैठे हैं वहाँ आवाज आता है, लेकिन जैसे ही घर में जाते हैं पता नहीं साला आवाज कहाँ चला जाता है। अच्छा अच्छा, ओके ओके ओके। अरे ओके नहीं, क्या करें वो बताओ। जी सर, आपकी इस बारे में पूरी सहायता की जाएगी। क्या मैं आपका नाम और नंबर जान सकता हूँ प्लीज? अरे तुम बहिरे हो का? तुमको हम बोले ना, हमारा नाम बटुक महाराज है, बटुक। जी जी, आपका नाम बताने के लिए धन्यवाद सर। क्या मैं आपका फोन नंबर जान सकता हूँ प्लीज? फोन नंबर? अच्छा सुरा, याद तो किए थे। सर, क्या आप हमारी आवाज सुन पा रहे हैं? अरे तुमको कीड़ा बहुत है, कहीं जाना है का? तुम्हारी मेहरारू थोड़ी भगाए हैं। 2 मिनट बैठो थोड़ा, हम तुम्हारे चक्कर में फोन नंबर भूल गए। 2 मिनट रुको। माफ कीजिए सर, बहुत सारी कॉल्स वेटिंग में हैं। आप अपना नंबर बताएंगे प्लीज जल्दी? 9 9 9 9 0 0 0 0 6 7। हाँ 7। मिस्टर महाराज, क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ? जी जी जी। आप क्या पहले आईवीआर में काम करते थे? अरे वो का है? अरे सर, वो जो फोन मिलाने पे महिला की आवाज नहीं आती है, आप उनके साथ रहते हैं क्या? अरे वो तो हमारी बीवी है, तुमको कैसे पता चला? अच्छा नहीं, तभी मैंने कहा 9 0 0 0 0 0। अरे भैया क्या बताएं भैया, मेहरारू भाग गई है, हमारी जीवन पूरा झंड हो गया है बहन। देखिए सर, ये पर्सनल बातें हम लोग बाद में करेंगे। जैसा कि आपने बताया कि आपके फोन में सिग्नल्स नहीं आ रहे हैं। अजी क्या बताएं, हम जहाँ सोते हैं वहाँ सिग्नल नहीं आता है। सर, मैं जान सकता हूँ कि आप कितना अंदर सोते हैं? अरे भैया, अब हम क्या बताएं, अब थोड़ा भले आदमी लग रहे हैं इसीलिए आपको हम बता देते हैं। क्या है कि हम 2 कमरे अंदर सोते हैं ना। सर, 2 कमरे अंदर? जी, बाहर के कमरे में हमारी अम्मा सोती है, पापा जी ऑफ हो गए हैं। बीच के कमरे में हमारी बिटिया और बिटवा सोते हैं, और आखिरी कमरे में हम सोते हैं। सर, आप गुफा में रहते हैं क्या? इतना अंदर क्यों सोते हैं? अरे भैया क्या बताएं, हमको बताने में थोड़ा शर्म आ रहा है। वो क्या है कि अंदर वाले कमरे में सोने से बाहरी आवाज नहीं आता है ना। सर, ये आपका पर्सनल मैटर है, मैं इसमें आपकी कोई सहायता नहीं कर सकता। हम एक काम करते हैं, हम आपके फोन में सेटिंग करते हैं। फोन में सेटिंग हो जाती है का? जी सर, आई मीन नहीं सर, मैं फोन की सेटिंग्स की बात कर रहा हूँ। सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप अश्लील बातें मत कीजिए, नहीं तो मुझे आपका फोन काटना पड़ेगा। जी भैया, क्या बताएं हम आपको, आपकी भौजाई गई हुई 2 हफ्ता हो गया है। बहुत अकेला महसूस कर रहे हैं भैया, पूरा का पूरा टिंडा छान मार लिए, ससुरा वो भी हार मान गया। सर, मैं उसके लिए माफी चाहता हूँ, मैं आपकी उस बारे में कोई सहायता नहीं कर सकता हूँ। मैं आपको सिर्फ यही जानकारी दे सकता हूँ। जी जी जी। ठीक है सर, तो आप एक काम करिए, आप अपने फोन की सेटिंग में जाइए, उधर सिग्नल का ऑप्शन आता है, आपके फोन में आता है? अब भैया उतना सेटिंग तो हम नहीं जानते हैं। चलिए, मैं आपकी यहाँ से कुछ सेटिंग करवाता हूँ। वहाँ सेटिंग है का? हाँ सर, आई मीन मेरा मतलब है नेटवर्क की सर, नेटवर्क की सेटिंग की बात कर रहा हूँ मैं। जी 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 सर, मैं आपकी हालत समझ पा रहा हूँ। सर, क्या मैं आपका कॉल 2 मिनट के लिए होल्ड पे रख सकता हूँ? हाँ जी जी जी, होल्ड पे रखिए जी। ठीक है जी। कॉल रिकॉर्ड हो रही है। थैंक यू। हाँ तो भगवान दास जी, होल्ड पे रहने के लिए धन्यवाद। तुम्हारी माँ का बटुक महाराज। हाँ, मेरा मतलब बटुक महाराज जी, होल्ड पे रहने के लिए धन्यवाद। जी जी। तो आपका सिग्नल नहीं ना आ रहा है? तुम हमारी साइड की काहे बोल रहे हो? अरे तो ही से तो है, जिला गोंडा से। अरे भैया, तुम जिला गोंडा से हो, हम जौनपुर से हैं। अरे क्या बात कर रहे हो? अरे भैया, फोन पे चरण स्पर्श। अरे जीते रहो। हाँ तो महाराज जी, आपका जो ये फोन का समस्या है सिग्नल का, हम समझ पा रहे हैं। और आपका ये जो बीवी का पंगा है, बीवी आ रही है या जा नहीं रही है, कुछ ऐसा कुछ है क्या? अरे भैया क्या बताएं, बीबी आ नहीं रही है, अम्मा जा नहीं रही है, हम ससुरा बीच में फंस गए हैं पूरे।
अरे अरे अरे, सिग्नल भी नहीं आ रहे हैं, बीवी भी नहीं आ रही है। हाँ, बहुत ही परेशान लग रहे हो आप। अरे कहा बताएं भैया, जिंदगी झंड हो गया है। और फिर भी घमंड है तुमको। अरे तुम भी रवि किशन के फैन हो का? अरे हाँ, तुम्हें भी पसंद है का? अरे भैया फिर से फोन पे चरण स्पर्श। अरे जीते रहो जीते रहो जीते रहो। तुम्हारी सेटिंग कराए का? अरे करा दो भैया, का कहें, बहुत परेशानी है ससुरा। अरे अब भी कराते हैं। ए छुट्टन, ए छुट्टन से नहीं करेंगे। अरे छुट्टन से थोड़ा सेटिंग करा रहे हैं। छुट्टन को छत पे चढ़ा रहे हैं तुम्हारे छतरी हिलाने के लिए, सिग्नल ठीक कराने के लिए। चढ़ा दे। अरे हाँ हाँ, चढ़ाई दियो चढ़ाई दियो। ए हमरे छत पर काहे चढ़ा रहे हो? अरे तुम्हारी छत पे क्यों चढ़ाएंगे भाई? अपनी बिल्डिंग की छत पे चढ़ा रहे हैं। हाँ हाँ हाँ, चढ़ाई दियो चढ़ाई दियो। अच्छा बटुक जी, तनिक अपने कमरे में जाइए तो। ए कमरे में काहे जाएं? अरे कमरे में जाएंगे ही नहीं तो पता कैसे चलेगा कि सिग्नल आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं? अरे वो का है कि जब से तुम्हारी भौजाई गई है तब से कमरे में घुसना छोड़ दिए। अरे जब तक कमरे में घुसेंगे नहीं तब तक पता कैसे चलेगा? थोड़ा तो घुसिए। घुसेगे नहीं? अरे हाँ हाँ, घुस गए हैं। छुट्टन चढ़ा का? हाँ, छुट्टन चढ़ गया। अब क्या करना है? अरे कर रहा है भैया, थोड़ा थोड़ा इंतजार करो। छुट्टन से पूछिए ना। हाँ पूछ रहे। ए छुट्टन, ए छतरी हिलाओ। अब आया? अरे हाँ हाँ, आया है। एगो डंडा आया है। और हिलाओ छुट्टन। हिलाओ छुट्टन। जोर से हिलाओ छुट्टन। अरे जोर से हिलाओ छुट्टन। अब एक काम कीजिए, अब बेड पे बैठ जाइए। अरे तुम का करा रहे हो भैया हमसे? अच्छा एक काम कीजिए, अब आप बाहर जाइए। अच्छा बाहर जाएं? अच्छा हाँ, आ गए हैं। अब आपके आसपास कहीं पानी की टंकी है? पानी की टंकी? हाँ है। उसमें कूद जाइए। अरे बेटी, पानी की टंकी में काहे कूदेंगे? इसका नेटवर्क से क्या लेना देना है? अरे देखिए, पानी से बिजली पैदा होती है, बिजली में से तरंगे निकलती हैं, तो जब आप पानी में जाएंगे तो आपके फोन में तरंगे पैदा होंगे और नेटवर्क आ जाएगा। तुम सच बता, तुम हमसे मजाक तो नहीं कर रहे ना? अरे हम तुम्हारे साथ मजाक क्यों करेंगे, तुम हमारी साली हो। ससुरा, मुसीबत हो गया तुमको कॉल करके। अच्छा चलो, कूद रहे हैं। अरे बहन, दिखा कर आ रहा है। ए भैया, तुम श्योर हो ना? अरे भैया, हम जा रहे हैं। हाँ भैया, हम कूद गए भैया। शरीर में झंझनाहट पैदा हो रही है। अरे बहुत ठंडा लग रहा है भैया, बहुत झंझनाहट पैदा हो रहा है भैया। अरे कपकपा नहीं रहा है, तरंगे पैदा कर रहा है, थोड़ा हिलने दो उसे। अरे भैया, हम मर जाएंगे भैया, बाहर निकालिए हमें। नेटवर्क आया? अरे भैया, अरे भैया, पूरा फुल नेटवर्क आ गया भैया, पूरा ऊपर से नीचे तक आ गया भैया। चलिए निकल जाइए, और कोई सहायता कर सकते हैं आपकी? अरे नहीं भैया, बहुत सहायता कर दी आप हमारी। चलिए, बीपस्टर्स में कॉल करने के लिए धन्यवाद। आपका दिन गीला हो। अरे भैया, मदद बहुत घन में डंडा करवा दी।